बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम पुरानी से पुरानी खांसी जुकाम दूर करने के लिए हम लाए हैं गुड़ है और अदरक है। ये अदरक हम धुल के और कद्दूकस कर लिए हैं छील के। तो और ये हम लौंग लिए हैं, तोड़ लिए हैं इसको। और ये हम काली मिर्च लिए हैं। तो अब हम चल रहे हैं सबको मिक्स करके पकाएंगे, तो इससे खांसी बहुत जल्दी भाग जाती है। तो हम फ्राई पैन ले लिए हैं, इसमें हम सबसे पहले कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे। उसके बाद हम हल्दी डालेंगे। उसके बाद हम लौंग डालेंगे, काली मिर्च डाल देंगे। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे। अब इसमें हम थोड़ा से काला नमक डालेंगे, चुटकी बराबर। तो आजकल ठंडी का मौसम है, तो आजकल जुकाम और सर्दी खांसी तो लगी ही रहती है। तो आप लोग इसको बनाइए, खाइए गरम गरम, तो बहुत फ़ायदा करेगा। तो इसमें अब हम थोड़ा से पानी डाल देंगे। तो पानी डाल के चल रहे हैं, गैस पे पकाएंगे इसको। तो पकाने के बाद फिर आपसे मिलते हैं। तो ये देखिए आप लोग, हम गैस पे रख दिए हैं, गैस जला दिए हैं। तो ये दवा बन रही है खांसी जुकाम की। तो आप लोग हल्दी ज़रूर डालिएगा, हल्दी बहुत फ़ायदा करती है। और लौंग भी बहुत फ़ायदा करता है, और काली मिर्च भी बहुत फ़ायदा करता है। आप लोग इस तरह ज़रूर बनाइए। जो लोग शुगर पेशेंट हैं वो लोग शुगर फ्री गुड़ बाज़ार में मिलता है, उसको भी ला के बना सकते हैं। तो आप लोग चीनी से भी बना सकते हैं। तो हम गुड़ से बना रहे हैं। आप लोग इसको बनाइए, खाइए, खांसी में बहुत फ़ायदा करेगा। थोड़ा धीमे आंच में पकाइएगा आप लोग, ताकि जले भी ना और खूब अच्छा से पक जाए। अदरक का अरक भी निकल जाएगा, खूब अच्छा बिल्कुल इसमें मिल जाएगा। लोग सेंधा नमक डाल सकते हैं इसमें। हमारे पास सेंधा नमक नहीं था, तो हम काला नमक थोड़ा सा डाल दिए। तो देखो पक रहा है। इसको आप लोग जब बनाइए तो गरम गरम खाइए, ठंडा ना खाइए, ताकि फ़ायदा करे। तो ये देखिए आप लोग, माशाल्लाह ये बन के तैयार हो गया है गुड़ अदरक का नुस्खा। तो आप लोग इसी तरह ज़रूर बनाइए। और तो ये खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदा करता है। आप लोग इस तरह ज़रूर बनाइए। और आप सब लोग न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। और अपना लोग के ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। खुदा हाफिज़।